जय हिंद, नमस्कार दोस्तों। स्वागत हमारे यूट्यूब चैनल फनी फिजिकल ग्राउंड पे। दोस्तों आज के वीडियो में हम बताने वाले हैं रनिंग स्टेप के बारे में, रनिंग वर्कआउट के बारे में, कौन सा रनिंग करने के बाद स्ट्रेचिंग वर्कआउट करें। मैं आज की वीडियो में पूरी जानकारी देने वाला हूं। पूरा वर्कआउट करके बताता हूं, स्ट्रेचिंग वर्कआउट करके बताएंगे कि किस प्रकार रनिंग के बाद हम स्ट्रेचिंग वर्कआउट करें, तब जाके हमारा 4 मीटर टाइमिंग 4:50 4:40 आ सकता है और 5 किलोमीटर टाइमिंग 17 मिनट से 18 मिनट तक आप लगा सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्कआउट बताने वाला हूं कि ये वर्कआउट डेली बाय डेली आपको फॉलो करने से, आप दोनों टाइम अगर फॉलो करते हैं तो काफ़ी तेज़ी से आपका रनिंग स्टेमिना बनेगा और रनिंग करते समय आपको टाइमिंग नहीं लगेगा। 4:40 या 4:50 में 4 मीटर आप लगा सकते हैं। ओलंपिक की तैयारी करते हैं तो भी इस लास्ट तक इस वीडियो को देखिएगा, क्योंकि अगर उसमें भी रनिंग स्टेमिना चाहिए, रनिंग स्टेमिना अगर आपका नहीं रहेगा सही तो आपका रनिंग, अगर आप ओलंपिक एथलेटिक्स कोई भी प्लेयर बनना चाहते हैं तो बिना वर्कआउट किए आपका रनिंग स्टेमिना नहीं आएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो हम बताते हैं रनिंग स्टेमिना के बारे में कि कौन कौन सा वर्कआउट करके अपना 4 मीटर टाइमिंग और 5 किलोमीटर टाइमिंग अच्छी टाइमिंग ला सके और हर एक पॉइंट में, मतलब हर एक कंपटीशन में हम अपना क्वालिफाई कर सकते हैं। चलिए वीडियो की ओर चलते हैं। उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल फनी फिजिकल ग्राउंड पे पहली बार हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन ऑल पे सेलेक्ट करना ना भूलिएगा। इस चैनल के माध्यम से हमने वर्कआउट यानी कि रनिंग स्पीड, रनिंग फिटनेस टिप्स के बारे में पूरी जानकारी देता हूँ। चलिए वीडियो की ओर चलते हैं। दिल के जज्बात तू है, तू बसी दिल के जज्बात तू है, तू बसी पल के झुकी सांसें